दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ ये दो सिरप। इस दोनों सिरप में जो है हम कंपैरिजन करेंगे कौन सा सिरप जो है खांसी के लिए बेहतर है। वैसे तो ये दोनों सिरप ही जो हैं खांसी के लिए मुफीद समझे जाते हैं, लेकिन इसमें जो बेस्ट सिरप है मैं आपको वो जो है बताऊँगा। इन दोनों की हम बात करेंगे खसूसियात के बारे में, उसके अलावा इसकी डोज़ कितनी कितनी इस्तेमाल करनी चाहिए, किस उम्र में जो है आप इसको यूज़ कर सकते हैं, क्या बच्चों को ये यूज़ करवा सकते हैं या नहीं। इसके अलावा जो है हम इसके कंपनीज़ की बात करेंगे, कंपनीज़ वाइज़ जो है कौन सा बेहतर है। तो इस वीडियो में जो है कंप्लीट इसका इन्फॉर्मेशन दूंगा। वीडियो को जो है शुरू से लेकर एंड तक लाजमी देखिएगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं काफड्रिल सिरप के बारे में। ये जो है IVY लीफ एक्सट्रैक्ट सिरप है, यानी कि बलगम वाली खांसी के लिए जो है इंतहाई मुफीद समझा जाता है। वैसे तो जो है इसके अलावा भी बहुत से सिरप होते हैं, लेकिन ये जो IVY में आ जाता है ये जो है बलगम को जो है जड़ से ख़त्म कर देता है, छाती को जो है साफ़ कर देता है और खांसी में आराम देता है। अगर हम इसकी अलामात की बात करें तो उसमें जो है हर किस्म की खुशक खांसी, एलर्जी, गले की खराश, सीने में जमी हुई बलगम को दूर करने के लिए इंतहाई मौसर समझा जाता है। अगर आप भी इसी जो है इस सिरप को यूज़ करने का सोच रहे हैं तो डॉक्टर से लाजमी कंसल्ट कर लें। नीचे जो है इसकी डोज़ दी गई है कि कितनी उम्र के बच्चों को या बड़ों को इस्तेमाल करवाना चाहिए। तो इसके लिए जो है 6 साल से कम उम्र बच्चों के लिए जो है आधा खाने का चम्मच जो है दिन में 2 मरतबा या ज़रूरत के मुताबिक आप इस्तेमाल करवा सकती हैं। ये नीचे जो है कंप्लीट इसकी जो है डोज़ का चार्ट दिया गया है, उसके नीचे जो है हिदायत की गई हैं कि गर्मी और नमी से इसको बचाना चाहिए। हर दवा को जो है ठंडी और खुशक जगह पर जो है महफूज रखना चाहिए, ताकि तमाम दवाएं जो हैं बच्चों की पहुंच से दूर रह सकें। इसके नीचे अगर हम देखें तो इसकी जो है रिटेल प्राइस दी गई है 180 रुपीज़ जो है रिटेल प्राइस इस पे प्रिंट है, लेकिन 150 के राउंड अबाउट आपको ये सिरप जो है किसी भी फार्मेसी से या मेडिकल स्टोर से मिल सकता है। अगर हम इसकी जो है पैकिंग की बात करें तो वो भी जो है एक इंतहाई खूबसूरत पैकिंग के साथ आता है, और अंदर से जो है इसकी क्वांटिटी वो 120 ml की बोतल होती है, जिसमें ये जो है इंतहाई मुफीद सिरप पाया जाता है। अगर हम इसकी कंपोजिशन की बात करें तो इसमें जो है बहुत से साल्ट पाए जाते हैं, जैसे कि इसमें हाइड्रा हेलिक्स शामिल है। ये जो है 35 mg में जो है इसमें मौजूद होता है। इसका जो मोस्टली यूज़ है वो इस सिरप के ऊपर जो है मेंशन किया जा चुका है, जैसे कि ड्राई कफ के लिए यानी कि खुश्क खांसी के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं, सोर थ्रोट यानी कि गले की खराश के लिए, उसके अलावा ब्रोंको डायलेटर यानी कि सांस के मसाइल के लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो अब जो है अगर हम इसकी पैकिंग की बात करें तो 120 ml की ये जो बोतल है प्लास्टिक फॉर्म में होती है। अक्सर अब जो मेडिसिन हैं वो आपको प्लास्टिक की बोतल में ही देखने को मिलती हैं। पहले जो है कांच की फॉर्म में आती थी बोतल्स, लेकिन अब जो है उन्होंने प्लास्टिक का इस्तेमाल ज़्यादा कर दिया है मेडिसिन के हवाले से, तो अब जो है आपको प्लास्टिक की बोतल्स ज़्यादा देखने को मिलेगी। खैर नाज़रीन, ये तो था जो है काफड्रिल सिरप। अब जो है हम आगे बात करेंगे कोस्मा ई सिरप के बारे में, लेकिन आपने जो है वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लेना है, ताकि जैसे ही मेरी कोई न्यू वीडियो चैनल पे अपलोड हो तो वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप जो है उससे मज़ीद इल्म हासिल कर सकें। मेरा वीडियोज़ बनाने का मकसद सिर्फ आपको जो है मेडिसिन के बारे में आगाही देना होता है, ताकि आप जो है हर मेडिसिन के हवाले से जो है जान सकें। नाज़रीन, उसके बाद हम बात कर लेते हैं कोस्मा ई सिरप के बारे में कि ये जो है क्यों इस्तेमाल किया जाता है। ये जो है चूँकि कफ सपोर्टेड एसोसिएटेड विद कोल्ड एंड फ्लू है, यानी कि ज़ुकाम और नज़ला दोनों के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। उसके अलावा ये जो है दमा के मरीज़ों के लिए ख़ास तौर पर डिज़ाइन किया गया है, ख़ास तौर पर बनाया गया है। वो लोग जिनको दमे के मसाइल होते हैं, सांस लेने में मुश्किल होती है, उनके लिए ये जो है एक इंतहाई मुफीद सिरप है। इसके जो हैं 3 मेन फंक्शन हैं, यानी कि कफ रिलीविंग यानी कि खांसी से आराम देता है। उसके अलावा रिमूव म्यूकस यानी कि जो है गले से या छाती से जो है बलगम उसको हटाता है। उसके अलावा इम्प्रूव ब्रीथिंग यानी कि सांस लेने में जो है आसानी पैदा करता है, सांस को बहाल करता है। इसमें जो है 2 साल्ट शामिल हैं, एक तो IVY लीफ है, प्लस इसमें अमोनियम क्लोराइड शामिल है, जबकि दूसरा जो कफ ड्रिल था उसमें सिर्फ IVY लीफ था, अमोनियम क्लोराइड उसमें शामिल नहीं था। अगर हम इसकी कंपोजिशन की बात करें तो इसमें जो है IVY लीफ एक्सट्रैक्ट शामिल है, वो 35 mg है। उसके अलावा मैंथोल 2 mg की मिकदार में इसमें मौजूद है। उसके अलावा नौशादत जो है इसमें वो 25 mg की मिकदार में पाया जाता है। तो ये तमाम कंपोजिशन जो है मिलकर एक सिरप बनाते हैं, जिसे कोस्मा ई सिरप का नाम दिया गया है। इसकी अगर हम डोजेज की बात करें, खुराक की बात करें, तो अडल्ट्स में जो है बड़ों में इसकी 1 से 2 चाय के चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा या डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक आप यूज़ कर सकते हैं।
लेकिन अगर आप जो है 6 साल से कम उम्र बच्चों में इस सिरप को यूज़ करवाना चाहते हैं तो 1 से आधा चाय का चम्मच जो है दिन में 3 से 4 मरतबा इस्तेमाल करवा सकते हैं। लेकिन बेहतर है कि बच्चों के मामले में आप लाजमी जो है अपने किसी करीबी डॉक्टर से कंसल्ट करें। वो जो डोज़ आपके बच्चे को रेकमेंड करे उस डोज़ के मुताबिक आप कोई भी दवा जो है इस्तेमाल करवाएँ। जैसे कि आपको भी मालूम है हर दवा की जो है कुछ ना कुछ एहतियाती तदाबीर, कुछ ना कुछ प्रिकॉशंस होती हैं। जैसे कि इस दवा की भी हैं, इसको जो है रोशनी से महफूज रखना चाहिए, यानी कि कम दर्जा हरारत पर रखें, सूरज से इसको बचा के रखें। इन सब के अलावा जो है किसी भी दवा को छोटे बच्चों की पहुंच से दूर रखना चाहिए, क्योंकि छोटे बच्चे होते हैं उन्हें नहीं पता होता कौन सी दवा इस्तेमाल करनी है और कौन सी नहीं करनी। वो जो है बॉटल उठाते हैं और जो है मुंह के साथ लगा कर पीना शुरू कर देते हैं, जिसके बाद में जो है उनकी तबीयत पर साइड इफ़ेक्ट्स भी देखे जाते हैं। अगर हम इसकी जो है रिटेल प्राइस की बात करें तो 175 रुपीज़ इसकी जो है रिटेल प्राइस है, लेकिन 150 रुपीज़ के राउंड अबाउट आपको ये किसी भी फार्मेसी या मेडिकल स्टोर से मिल सकता है। अगर हम इसकी कंपनी की बात करें तो ये जो है सेमको फार्मा की तरफ से प्रेजेंटेड है। इसकी जो कंपनी है वो सेमको फार्मा है। ये जो कंपनी है सेमको फार्मा, ये मल्टीनेशनल कंपनी तो नहीं है, लेकिन इसकी जो प्रोडक्ट्स हैं वो काफ़ी बेहतर होती हैं। इससे जो है आवाम को काफ़ी रिलीफ मिलता है। तो अगर हम इसकी जो है पैकिंग की बात करें तो ये भी जो है एक इंतहाई खूबसूरत और दिलकश पैकिंग के साथ आती है। इसकी जो बोतल है 120 ml की इसकी भी क्वांटिटी होती है। दूसरा जो सिरप था हमारे पास पहले मैंने जिसके बारे में आपको बताया था कफ ड्रिल सिरप के बारे में, वो भी 120 ml की उसकी बोतल थी। लेकिन ये जो है ये दमा के मरीज़ों के लिए इंतहाई मुफीद है, या वो मरीज़ जिनको खुशक खांसी होती है, बग़ैर म्यूकस के खांसी होती है, वो इस सिरप को जो है लाजमी इस्तेमाल करें। ये सिरप जो है गला साफ़ करने के साथ साथ सीने पे जो बलगम जमी होती है उसको भी हटाता है और सांस लेने में आसानी पैदा करता है। मैं जो है एक बार फिर आपको यही बताना चाहूँगा, यही रेकमेंड करूँगा कि अगर आप जो है किसी भी दवा को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो मेरा मकसद जो है सिर्फ आपको उस दवा के बारे में बताना होता है। बाकी अगर आपकी तबीयत वाकई ख़राब है, आप इस्तेमाल करना चाहते हैं किसी भी दवा को, तो फिर आप जो है अपने किसी करीबी डॉक्टर के पास जाएँ, उससे कंसल्ट करें, अपना चेकअप करवाएँ बाकायदा तौर पर, उसके बाद किसी भी दवा को आप यूज़ करें। अदरवाइज़ वो जो दवा है आपके लिए फ़ायदेमंद होने की बजाय नुकसानदेह साबित हो सकती है। इस वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि बहुत से लोग जो हैं इससे फ़ायदा उठा सकें, उन्हें जो है मालूम हो सके कॉस्मा ई सिरप किस काम आता है। उसके अलावा काफ ड्रिल जो सिरप होता है IVY लीफ में, वो किसके काम आता है। तो ये जो था दोनों में कंपैरिजन था, तो इनमें से अगर आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो अगर आपको जो है दमा है या दमे के मरीज़ हैं, सांस के मसाइल में मुब्तला हैं, तो कॉस्मा ई बेस्ट है। लेकिन अगर आप जो है गला ख़राब का शिकार हैं या आपकी छाती पे जो है बलगम बहुत ज़्यादा हो चुकी है, तो उसको जो है कम करने के लिए आप काफ ड्रिल सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन बेहतर है कि आप जो है कॉस्मा ई सिरप इस्तेमाल करें। ये जो है इसमें क्योंकि 2 साल्ट हैं, एक तो IVY लीफ आ जाता है, उसके साथ जो है अमोनियम क्लोराइड शामिल है। बेसिकली जो अमोनियम क्लोराइड है ये छाती से जो है बलगम को रिमूव करने में बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा करता है। हमारे जो है रेस्पिरेटरी सिस्टम में, यानी कि हमारे लंग्स के ऊपर जो है एक एयर सैक होती है। एयर सैक के ऊपर जब बलगम जम जाती है तो सांस लेने में मुश्किल आती है। तो जब इस तरह की कोई भी कंडीशन पेश आती है तो उसमें जो है ये सिरप इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा भी जो है बहुत से सिरप हैं, जैसे कि एसिफाइल सिरप है, वो भी आप जो है यूज़ कर सकते हैं, और भी बहुत से हैं। इतने हैं कि मैं आपको जो है नाम गिनाते गिनाते थक जाऊंगा, लेकिन सिरप जो है वो ख़त्म नहीं होंगे। खैर, ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें। मिलते हैं ऐसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।